तो अब सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और सर्दियों में मेरे घर ये सब्ज़ी ज़रूर बनती है, अदरक और लहसुन की सब्ज़ी। बहुत टेस्टी होती है और बहुत फ़ायदेमंद भी होती है। तो अब जैसे कढ़ाई में सरसों का तेल डाल दिया है, उसके बाद ये जैसे तेल गरम हुआ, उसके बाद इसमें डाला है जीरा, उसके बाद जितने भी लहसुन काट के रखे थे, उसके बाद लहसुन डाल दिए हैं और इसको अच्छे से स्टर करेंगे और इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। उसके बाद जो अदरक कट करके रखी है वो अदरक भी डालेंगे और इसको भी तब तक पकाएंगे जब तक इसको भी अच्छे से स्टर करेंगे और गोल्डन ब्राउन करेंगे। और ये है कच्ची हल्दी, इसको गाजर मत समझ लेना, ये है कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी डालने के बाद इसको भी अब अच्छे से पकाएंगे और अब इसमें 2 हरी मिर्च ऐड करी हैं। तो सब्ज़ी ऑलमोस्ट रेडी हो गई, तो अब इसको 1 से 2 मिनट तक स्टर करेंगे और थोड़ा सा इसमें स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे। तो सब्ज़ी हो गई रेडी और फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो और एक अच्छा सा कमेंट भी। बाय बाय।